Good morning, students. You know, in the previous lecture, we have covered the topic of n-type extrinsic semiconductor. In this lecture, we will discuss about the p-type extrinsic semiconductor. But before starting p-type extrinsic semiconductor, let's have a quick revision of n-type extrinsic semiconductor. In n-type extrinsic semiconductor, we have seen that a pure semiconductor was doped with a pentavalent impurity atom. And we know pentavalent impurity atoms are, I have given you some examples like arsenic, phosphorus, then aapke paas hai antimony, bismuth. These are the examples of pentavalent atoms. You know, in a pentavalent atom, there are 5 electrons in the outermost orbit, or we can say 5 valence electrons. And we have discussed these 5 electrons of a pentavalent impurity makes covalent bond with the neighboring germanium or silicon atoms. Either we are taking a crystal of germanium or silicon, so these will make covalent bonds with germanium atom, neighboring atom in the crystal structure. So you can see over here, 4 outermost electrons of arsenic makes covalent bonds with 4 germanium atoms, and 1 electron is free to move in the crystal lattice. And this free electron, or this electron of arsenic, has an energy level which is given as, you know, this band is valence band and this band is conduction band. So the energy of this free electron is nearest to the conduction band, and its energy is 0.05 electron volt. And the difference between this free electron's energy and conduction band, that means this part, this is the energy gap between the free electron and conduction band, and this energy gap is only 0.01 electron volt. And this is known as donor energy level, because you know the impurity atom, that is pentavalent impurity atom, that we are adding in the crystal structure is a donor atom, because it is adding or it is donating an electron into the crystal's lattice. So that's why the impurity atom is known as donor atom. And the semiconductor formed is known as donor type extrinsic semiconductor. And such a semiconductor, which is made by adding an impurity, a pentavalent impurity, is known as n-type extrinsic semiconductor. Now let us start with next type of semiconductor, that is p-type semiconductor. P-type semiconductor. In p-type semiconductor, we will take either a semiconductor of germanium or silicon. You know, germanium and silicon, in both there are 4 valence electrons,
every atom has 4 valence electrons. Now, this silicon or germanium atom is doped with ऐसे बहुत सारे सिलिकॉन और जर्मेनियम के एटम लेंगे तो एक क्रिस्टल बन जाएगा. सो दैट इज डॉप्ड विद एन इम्प्योरिटी एटम एंड दिस टाइम द इम्प्योरिटी एटम विल बी अ ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटी द ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटी एटम एंड यू नो व्हाट इज ट्राइवेलेंट. Trivalent is that atom which has 3 valence electrons. So impurity atom that we are adding into the either germanium or silicon crystal is a trivalent impurity atom and it has 3 valence electrons. Suppose I'm making the structure of crystal. Suppose I'm taking germanium crystal. So this is germanium. This is also germanium. The trivalent impurity atoms are, we can take the example of either indium, then we can take the example of gallium, boron, in this way. So suppose I'm in place of one germanium atom, I am adding one impurity atom, that is indium. This is another germanium atom. This is another. In this way, in the crystal of germanium, in place of one atom of germanium, I have replaced one impurity atom, that is a trivalent impurity atom. और वो हमने यहाँ पे लिया है indium. तो यहाँ पे देखिए, suppose मैं इस पूरे स्ट्रक्चर को अलग से आपको ड्रॉ करके दिखाती हूँ. देखिए, सपोज ये हमारे पास इंडियम है. इंडियम के आउटर मोस्ट ऑर्बिट के अंदर देर आर 3 वैलेंस इलेक्ट्रॉन, जस्ट लाइक दिस. दिस इंडियम इज सराउंडेड बाय 4 जर्मेनियम एटम्स, नेबरिंग एटम्स. सो लेट अस ड्रॉ 4 जर्मेनियम एटम्स. ये जर्मेनियम एटम. अब देखिए, जर्मेनियम एटम्स जो हैं, जो इसके नेबरिंग में हैं, उनके पास आउटर मोस्ट में कितने हैं? 4, 1, 2, 3, 4. इन द सेम वे यहाँ पे भी 4 है. यहाँ पे भी इस जर्मेनियम एटम के पास भी 4 आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स हैं, या वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं, आई मस्ट से. तो यहाँ पे इंडियम जो है, इस फर्स्ट वाले, दिस इज फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड एंड फोर्थ, फर्स्ट वाले जर्मेनियम एटम के साथ क्या करेगा? कोवलेंट बॉन्ड बनाएगा. और इसके एक एटम, इस जर्मेनियम फर्स्ट एटम के एक इलेक्ट्रॉन के साथ शेयरिंग कर लेगा. और जर्मेनियम एटम इंडियम वाले एक इलेक्ट्रॉन के साथ क्या कर लेगा? पेयरिंग कर लेगा. और यहाँ पे एक कोवलेंट बॉन्ड बन जाएगा इस तरीके से. तो ये यहाँ पे इस तरीके से, और ये इसके साथ. लेकिन अगर आप देखेंगे यहाँ पे, ये जो बॉन्ड है वो कैसा है? इनकम्प्लीट बॉन्ड है. क्यों? क्योंकि यहाँ पे जर्मेनियम से, तो ये जर्मेनियम के एटम के साथ तो ये शेयरिंग कर सकता है, लेकिन इसके पास जर्मेनियम को देने के लिए नहीं है. तो ये कोवलेंट बॉन्ड कैसा है? इनकम्प्लीट कोवलेंट बॉन्ड है. तो आई होप आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे क्या है, एक डेफिशियंसी है एक इलेक्ट्रॉन की, या फिर डेफिशियंसी है या एक वैकेंसी है. इस वैकेंसी को फिल करने के लिए कहीं ना कहीं से एक जर्मेनियम कोवलेंट बॉन्ड, जर्मेनियम जर्मेनियम, देखिए यहाँ पे जर्मेनियम जर्मेनियम के बीच में जो कोवलेंट बॉन्ड्स बन रहे हैं, कोई एक कोवलेंट बॉन्ड ब्रेक होगा और वहां से जो इलेक्ट्रॉन फ्री होगा, आपको पता है बॉन्ड के ब्रेक होने से एक इलेक्ट्रॉन और एक होल का पेयर क्या हो जाता है? जनरेट हो जाता है. तो ये देखिए, अब हम इनको कंप्लीट कर लेते हैं इस तरीके से. तो ये कंप्लीट हो गए हैं, मतलब ये दो जर्मेनियम के बीच में आप देख रहे हो, तो ये कोवलेंट बॉन्ड्स बन रहे हैं. तो यहाँ से ये मैं आपको एक, आई एम शोइंग इट विद अ डिफरेंट कलर. ये जो रेड वाला आप देख रहे हो, ये बॉन्ड क्या है? इनकम्प्लीट बॉन्ड है. क्योंकि इंडियम के आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन है? 3 वैलेंस इलेक्ट्रॉन है. एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहाँ पे नहीं है, मतलब यहाँ पे एक वैकेंसी है. तो मतलब यहाँ पे क्या क्रिएट हो जाता है? एक होल क्रिएट हो जाएगा इंडियम के पास.
इस होल को फुलफिल करने के लिए सपोज ये वाला जो दूसरा रेड वाला जो मैं शो कर रही हूँ, यहाँ से एक बॉन्ड ब्रेक हुआ और ब्रेक होके एक इलेक्ट्रॉन फ्री हो गया, ठीक है। अब ये फ्री इलेक्ट्रॉन इस होल को फिल करने के लिए आएगा, ओके। तो ये बॉन्ड तो कंप्लीट हो गया, इंडियम जर्मेनियम वाला बॉन्ड तो कंप्लीट हो गया, लेकिन यहाँ पे ये जो जर्मेनियम वाला बॉन्ड कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक हुआ था जिससे एक इलेक्ट्रॉन निकला था, वहां पे एक वैकेंसी क्रिएट होगी, मतलब अगेन एक होल क्रिएट हो गया। तो देखिए यहाँ पे इस जर्मेनियम जर्मेनियम बॉन्ड के अंदर जो एक होल क्रिएट हुआ है, इसको फिल करने के लिए सपोज यहाँ से एक बॉन्ड ब्रेक हुआ, एक इलेक्ट्रॉन आया, ये इसने अगेन इस होल को फिल कर दिया, अगेन यहाँ पे इसके पास एक होल क्रिएट हो गया। तो इस तरीके से क्या होगा कि यहाँ पे होल्स क्रिएट होते रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम जब सिलिकॉन की बात करें, जर्मेनियम जो प्योर हमने लिया था उसके अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इक्वल थे किसके, नंबर ऑफ होल्स के, लेकिन यहाँ पे एक इम्प्योरिटी एटम हमने जैसे ही ऐड किया, सपोज वहां पे हम क्या कर रहे थे एन टाइप के अंदर कि इम्प्योरिटी एटम हमने आर्सेनिक ऐड किया था, तो वहां पे एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन क्रिस्टल की सरफेस के अंदर क्या हो जाता था, ऐड हो जाता था। इन द सेम वे एक इंडियम एटम, इंडियम क्या है, एक इम्प्योरिटी एटम है, ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटी एटम है, इसके ऐड करने से क्रिस्टल के अंदर क्या जनरेट हो रहा है, होल जनरेट हो रहा है। तो यहाँ पे जब प्योर फॉर्म में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और होल्स इक्वल थे, लेकिन अब देखेंगे कि ये जो इम्प्योरिटी एटम है वो क्या कर रहा है, उसके पास एक डेफिशिएंसी है, मतलब 3 ही इलेक्ट्रॉन है, 3 इसके पास खुद है, 4 ये शेयर कर रहा है किसके साथ, जर्मेनियम के साथ। तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स हो गए, 7 इलेक्ट्रॉन्स, फिर भी यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन की क्या है, डेफिशिएंसी है, इसीलिए इसको अपना आउटर मोस्ट ऑर्बिट को कंप्लीट करने के लिए 1 इलेक्ट्रॉन इट नीड्स। सो दैट्स व्हाई दिस इम्प्योरिटी एटम इज नोन एज एक्सेप्टर टाइप एटम, ठीक है। और यहाँ पे मेजोरिटी किसकी होगी, होल्स की होगी, क्योंकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और होल्स प्योर सेमीकंडक्टर के अंदर क्या है, इक्वल है, लेकिन इंडियम एक इम्प्योरिटी एटम को ऐड करने से कितना होल जनरेट हो रहा है, एक होल कहीं ना कहीं इस क्रिस्टल की लैटिस के अंदर रहेगा, चाहे आप कहीं से बॉन्ड ब्रेक कर लीजिए, एक होल अल्टीमेटली लास्ट में किसी ना किसी एक एटम के पास एक होल जनरेट हो जाएगा। तो इसका मतलब जितने नंबर ऑफ इम्प्योरिटी एटम्स हम ऐड करेंगे उतने ही नंबर ऑफ होल्स जनरेट होंगे। तो यहाँ पे पी टाइप सेमीकंडक्टर के अंदर क्या होगा कि नंबर ऑफ एटम्स, जब नंबर ऑफ एक एटम के अंदर अगर हम देखेंगे पूरे क्रिस्टल के अंदर, तो यहाँ पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे वो लेस होंगे और नंबर ऑफ होल्स क्या होंगे, ज्यादा होंगे। तो मेनली यहाँ पे जो कंडीशन होगी वो ये होगी कि नंबर ऑफ होल्स आर ग्रेटर देन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो यहाँ पे हमारे पास होल्स पी टाइप में क्या है, मेजोरिटी चार्ज कैरियर है, और आपके पास जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो क्या है, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स है। तो यही तो हम चाहते थे कि हमारे पास क्या हो, कि हम ये चाहते हैं कि या तो नंबर ऑफ होल्स ज्यादा हो या फिर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा हो। तो पी टाइप सेमीकंडक्टर के अंदर यहाँ पे क्या ज्यादा है, नंबर ऑफ होल्स ज्यादा है। तो यहाँ पे अगर हम देखें कि ये जो होल जनरेट हो रहा है उसकी एनर्जी कितनी होगी, तो देखिए यहाँ पे वैलेंस बैंड में मेनली क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, और जब ये इलेक्ट्रॉन्स माइग्रेट कर जाते हैं किसमें, कंडक्शन बैंड के अंदर, तो वैलेंस बैंड में ही क्या होते हैं, होल्स होते हैं, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन जब वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जाएगा तो पीछे क्या क्रिएट कर देगा, एक वैकेंसी क्रिएट कर देगा। सपोज दिस इज अनदर इलेक्ट्रॉन, इफ दिस इलेक्ट्रॉन व्हेन मूव्स फ्रॉम वैलेंस बैंड टू द कंडक्शन बैंड, अगेन यहाँ पे क्या क्रिएट हो जाएगा, एक होल जनरेट हो जाएगा। तो होल मेनली वैलेंस बैंड के अंदर ही हमें मिलते हैं। तो यहाँ पे जो ये होल क्रिएट होगा क्रिस्टल लैटिस के अंदर इंडियम को ऐड करने की वजह से, इसकी जो एनर्जी होगी इट इज 0.045 एक्चुअली इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और इस एनर्जी लेवल को हम क्या कहेंगे, एक्सेप्टर एनर्जी लेवल। वो क्या था जो कंडक्शन बैंड के पास आया था, जो एनर्जी लेवल था उसको हमने बोला था डोनर एनर्जी लेवल, ठीक है। यहाँ पे क्या है, एक्सेप्टर एनर्जी लेवल, एंड दिस एनर्जी एक्सेप्टर एनर्जी लेवल इज वेरी क्लोज टू द वैलेंस बैंड। अब ये थोड़ा सा टेम्परेचर जब इंक्रीज होगा तो ये किस में मर्ज कर जाएगा, वैलेंस बैंड में। वहां पे वो जो डोनर टाइप एनर्जी लेवल था वो थोड़ा सा
अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज कर दे तो वो कंडक्शन बैंड में क्या हो गया था, मर्ज कर गया था, क्योंकि वो एक फ्री इलेक्ट्रॉन था और ये एक होल है, तो ये होल किसमें मर्ज कर जाएगा, वैलेंस बैंड के अंदर मर्ज कर जाएगा। और कितनी एनर्जी गैप है इस एक्सेप्टर एनर्जी लेवल और वैलेंस बैंड के अंदर, तो ये एनर्जी गैप है 0.01 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सो दिस इज द एनर्जी गैप बिटवीन एक्सेप्टर एनर्जी लेवल एंड वैलेंस बैंड। सो दिस इज ऑल अबाउट पी टाइप सेमीकंडक्टर। इन दिस यूनिट वी आर लेफ्ट विद लास्ट टॉपिक एंड दैट इज इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ऑफ एन एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। लास्ट टॉपिक वी आर डूइंग एंड दिस इज electrical conductivity of extrinsic semiconductor। हमें एक extrinsic semiconductor की electrical conductivity find out करनी है। तो अब यहाँ पे क्या करते हैं, let us suppose एक semiconductor एक suppose कर लेते हैं, suppose हमने consider कर लिया है एक semiconductor of length L, ठीक है, and area of cross section A, having you know semiconductor के अंदर electrons और holes दोनों ही क्या होते हैं, charge carriers होते हैं। तो suppose electron density क्या है Ne और hole density क्या है Nh। यहाँ पे देखिए suppose ये हमारे पास क्या है, एक semiconductor है, इसकी length है L और area of cross section है A। इस सेमीकंडक्टर के दो एंड्स को एक सेल से हमने कनेक्ट कर दिया है दिस वे, तो ये पॉजिटिव टर्मिनल है और ये नेगेटिव टर्मिनल है। नाउ यू नो कि इस सेमीकंडक्टर के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ जाएंगे, तो इलेक्ट्रॉन्स को हम नेगेटिव से दिखा देते हैं कि ये है इलेक्ट्रॉन्स इस तरीके से, और जो होल्स होंगे होल्स पे चार्ज कैसा है, पॉजिटिव चार्ज है, तो वो कौन सी तरफ जाएंगे, नेगेटिव टर्मिनल की तरफ। तो यहां से ये होल्स का मूवमेंट इस तरीके से, तो इलेक्ट्रॉन्स और होल्स क्या करेंगे, ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करेंगे, और करंट वी नो इट विल फ्लो फ्रॉम पॉजिटिव टर्मिनल टू द नेगेटिव टर्मिनल। और मान लेते हैं यहाँ पे जो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हुआ है दोनों टर्मिनल्स के बीच में वो कितना है, वी है। ओके, so this is I. Now V is the potential difference applied across the ends of the semiconductor. Therefore आपको पता है कि ये crystal lattice के अंदर जब semiconductor हो चाहे P type हो चाहे N type हो, जब हम electric field apply करेंगे तो electrons और holes का motion होता है opposite direction के अंदर। तो जो हमने electric field apply किया वो suppose क्या है E, and you know electric field हमने वहाँ पे लिखा था फर्स्ट यूनिट के अंदर V into D, याद है? तो वहां यहां पे, सॉरी हमारे पास V हमने वहां पे लिखा था E into D, याद होगा? तो E क्या आ जाएगा? वहां पे हम लिखते थे V by D, यही लिखते थे। यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस कितना है V, और सेमीकंडक्टर की लेंथ हमने कितनी ली है L, तो यहाँ पे अगर हम कंपेयर करके, सिर्फ मेरे को दिखाना था आपको कि ये हमने वहीं से कंसेप्ट लिया है, तो जो अप्लाइड इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द टू एंड्स ऑफ द सेल एंड लेंथ ऑफ द सेमीकंडक्टर, दिस इज द मैग्नीट्यूड ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाइड। अब यू नो ड्यू टू द इलेक्ट्रिक फील्ड इलेक्ट्रॉन्स और होल्स दोनों ही क्या करेंगे, अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेंगे विद ड्रिफ्ट वेलोसिटी। इलेक्ट्रॉन की ड्रिफ्ट वेलोसिटी को हम VE मान लेते हैं एंड होल्स की ड्रिफ्ट वेलोसिटी को हम VH मान लेते हैं। और जब ये मूव करेंगे ऑपोजिट डायरेक्शन के अंदर तो इलेक्ट्रॉन करंट को कॉन्स्टिट्यूट करेंगे, कौन से करंट को, ड्यू टू इलेक्ट्रॉन्स नोन एज इलेक्ट्रॉनिक करंट, और होल्स की वजह से जो करंट होगा उसको हम बोलते हैं होल करंट। तो जो टोटल करंट फ्लो करेगा इस सेमी कंडक्टर के अंदर वो कितना होगा, उसको हम I से डिनोट करेंगे, एंड दिस इज सम ऑफ करंट ड्यू टू इलेक्ट्रॉन प्लस करंट ड्यू टू होल्स, ये समझ के। अब देखिए हम लोगों ने फर्स्ट यूनिट के सेकंड यूनिट के अंदर स्टडी किया था कि इलेक्ट्रॉन्स इन कंडक्शन बैंड एंड होल्स इन वैलेंस बैंड आर मूविंग रैंडमली, ठीक है। आपको पता है इलेक्ट्रॉन्स कहाँ होते हैं, कंडक्शन बैंड में, और होल्स कहाँ होते हैं, होल्स होते हैं वैलेंस बैंड में, तो वो रैंडमली मूव कर रहे हैं। Therefore, जो करंट होगा, याद है हम लोग
फर्स्ट सेकंड यूनिट में हमने लिखा था आई इज इक्वल टू एन ई ए वी डी, ये फॉर्मूला याद है? तो होल्स जो करंट फॉर्म करेंगे वो कितना होगा आई ई, और वो किसके इक्वल होगा, चार्ज डेंसिटी जो कि है एन, तो उसको हम लिखेंगे चार्ज डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन, ई चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन, ए एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ऑफ सेमीकंडक्टर, एंड वी डी वो ड्रिफ्ट वेलोसिटी लिखते थे, यहाँ पे हम लिखेंगे वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन। इसी तरीके से होल्स क्या हो जाएगा, नंबर डेंसिटी ऑफ होल्स एन एच ई ए वी एच, ये क्लियर? अब यहाँ से आई ई और आई एच की वैल्यू यहाँ रख देंगे, तो आई बिकम्स इक्वल टू एन ई ई ए वी ई प्लस एन एच ई ए वी एच। यहाँ से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, ई और ए कॉमन ले सकते हैं, तो ये आ गया ई ए एन ई वी ई प्लस एन एच वी एच, ये आ गया हमारे पास। एंड ये देखिए, अगर हम इस एरिया को करंट के डिनोमिनेटर में ले आए, तो यहाँ से ई रह गया, दिस इज नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन प्लस नंबर डेंसिटी ऑफ होल्स एंड वेलोसिटी ऑफ होल्स, ये बाकी रह गया। अब ये है क्या जे, मतलब चार्ज सॉरी करंट फ्लोइंग पर यूनिट एरिया, तो इसको बोलते हैं हमारे पास करंट डेंसिटी, तो ये बन गया करंट डेंसिटी जे, और ये हमारे पास आ गया। अब देखिए, अगर मान लेते हैं इस सेमीकंडक्टर का रेजिस्टेंस कितना है, आर है, तो वी नो रेजिस्टेंस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इट्स लेंथ एंड रेजिस्टेंस इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू इट्स एरिया। इफ यू विल कंबाइन द टू वी विल गेट आर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एल बाई ए, प्रोपोर्शनलिटी को रिमूव करेंगे तो ये आ जाएगा आर रो एल बाई ए। यहाँ से अगर रो की वैल्यू हम निकाले, रो मतलब रेजिस्टिविटी कोफिशियंट है, मैं ज्यादा इसलिए डीप नहीं बता रही हूँ आपको, तो रो की वैल्यू क्या होगी आर ए बाई एल, ठीक है? तो यहाँ से आर ए बाई एल, अब यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, ये हमारे पास रो की वैल्यू है और ये हमारे पास ई की वैल्यू है, हम सिंपली ई को डिवाइड कर देंगे किससे, रो से। तो देखिए, मैं अब थोड़ा सा ये क्लियर कर रही हूँ बिकॉज आई नीड दिस स्पेस, एंड आई सिंपली हैव टू डिवाइड इलेक्ट्रिक फील्ड बाय द डेंसिटी, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इज वी बाय एल एंड रो इज आर ए बाय एल, तो एल से एल कैंसिल एंड दिस इज वी बाय आर इनटू वन बाय ए, एंड वी बाय आर को हम क्या लिख सकते हैं, वी इज इक्वल टू आई आर एंड वी बाय आई इज इक्वल टू आई, तो ये हम क्या रिप्लेस कर सकते हैं, ई बाय रो को हम रिप्लेस कर सकते हैं आई और डिवाइड बाय ए, तो दिस इज द रेशियो। अब आई बाई ए क्या है, आई बाई ए इज जे और उसकी वैल्यू ये रही, तो यहाँ पे इसकी जगह हम पुट कर देते हैं ई एन ई वी ई प्लस एन एच वी एच, ये हमारे पास आ गया। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, सिंपली आपके पास ये आ जाएगा। अब आपको याद हो तो हम लोगों ने एक चीज और निकाली थी, जब हमने वहां पे ड्रिफ्ट वेलोसिटी की बात की थी तो वहां पे हमने मोबिलिटी निकाली थी, मोबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अब यहाँ पे हमारे पास होल्स भी हैं, तो मोबिलिटी ऑफ चार्ज कैरियर हमने वहां पे निकाला था और मोबिलिटी को हमने म्यू से डिनोट किया था, तो यहाँ पे मोबिलिटी क्या आ जाएगी, यहाँ से अगर हम इलेक्ट्रॉन्स और होल्स की मोबिलिटी निकाले तो वो क्या आ जाएगी, म्यू ई, इलेक्ट्रॉन्स की आ जाएगी म्यू ई और होल्स को लिखेंगे वी म्यू एच। तो ये क्या थी, ये थी ड्रिफ्ट वेलोसिटी डिवाइडेड बाय इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाइड, ये कितनी हो जाएगी, वेलोसिटी ऑफ होल्स डिवाइडेड बाय ई। तो यहाँ से हमें क्या चाहिए, हमें वी ई चाहिए और वी एच चाहिए, तो वी ई की वैल्यू क्या आ जाएगी, वी ई की वैल्यू आ जाएगी म्यू ई मतलब मोबिलिटी मल्टीप्लाइड बाय इलेक्ट्रिक फील्ड। इसी तरीके से वी एच क्या आ जाएगा, मोबिलिटी ऑफ होल्स और इलेक्ट्रिक फील्ड, ये दोनों वैल्यूज इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा ई बाय रो है, तो इसमें इस इक्वेशन ये ई बाय रो राइट हैंड साइड में क्या है, ये इसमें हम वी ई और वी एच की वैल्यू पुट करेंगे, तो दिस इज ई बाय रो एंड दिस इज गिवन एज ई एन ई, वी ई की जगह क्या लिख सकते हैं, वी की को हम रिप्लेस कर सकते हैं म्यू ई और इलेक्ट्रिक फील्ड ई प्लस ये आपके पास है एन एच और ये रहेगा म्यू एच और ये रहेगी ई, ये क्लियर?
अब यहाँ से दोनों में से दोनों टर्म्स में से ई को कॉमन ले सकते हैं, तो ई को कॉमन लेंगे तो देखिए यहाँ से ई लिख देते हैं और यहाँ पे इस ई को और इस ई को रिमूव कर देते हैं। यस, तो ये हमारे पास था, ई से ई दोनों तरफ क्या हो जाएगा, कैंसल आउट हो जाएगा। तो ये आ गया 1 बाय रो इज इक्वल टू ई इनटू एन ई म्यू ई प्लस एन एच और ये हो जाएगा म्यू एच। नाउ ये देखिए 1 बाय रो मतलब रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टिविटी, वो क्या होता है, वो होता है कंडक्टिविटी रो, तो सॉरी सिग्मा। सिग्मा क्या है, ये है 1 बाय रो मतलब रेजिस्टिविटी का रेसिप्रोकल क्या होता है, सिग्मा, और सिग्मा को हम क्या कहते हैं, कंडक्टिविटी। तो कंडक्टिविटी हमारे पास क्या आ गया, ये 1 बाय रो को हम कंडक्टिविटी लिख सकते हैं एंड दिस इज इक्वल टू ई, ये हमारे पास आ जाएगा ई इंटू एन ई म्यू ई प्लस एन एच म्यू एच। और आपको याद है इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के लिए क्या आ जाता है, ये आ गई आपकी कंडक्टिविटी किसकी, सेमीकंडक्टर की, ठीक है, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की। और अगर हम इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का केस ले ले तो उसमें हमने देखा था कि एन ई इक्वल था एन एच के और ये दोनों इक्वल थे किसके, एन आई के। तो जहां पे एन ई और एन एच है उसको मैं क्या पुट कर सकती हूँ, एन आई पुट कर सकती हूँ। तो सिग्मा इज इक्वल टू वन बाय रो एंड दिस इज इक्वल टू ई इंटू यहाँ पे इसकी जगह क्या रख सकती हूँ, एन आई म्यू ई प्लस यहाँ से भी रख सकती हूँ एन आई और म्यू एच। तो एक स्टेप हम और कर सकते हैं कि सिग्मा दैट इज कंडक्टिविटी इज गिवन एज ई एन आई और ये आपके पास होगा क्या, म्यू ई मोबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्लस मोबिलिटी ऑफ होल्स। सो ये आपके पास क्या है, ये रेजिस्टिविटी है और ये आपके पास क्या है, कंडक्टिविटी ऑफ द सेमीकंडक्टर, जो किसके ऊपर डिपेंड करती है, इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स की डेंसिटीज और उनकी मोबिलिटीज के ऊपर। एंड आपको पता है कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और होल्स जब टेम्परेचर राइज करोगे तो इन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और होल्स क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे। देयरफॉर आपके पास जो कंडक्टिविटी है, क्योंकि कंडक्टिविटी जो हमने लिखा था सिग्मा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, एन ई और एन एच के, तो कंडक्टिविटी भी सेमीकंडक्टर की इंक्रीज करेगी विद द राइज इन टेम्परेचर। लेकिन रेजिस्टिविटी क्या है, रेसिप्रोकल है, तो रेजिस्टिविटी क्या करेगी, डिक्रीज करेगी विद द राइज इन टेम्परेचर। सो अगर आपसे पूछा जाए कि कंडक्टिविटी के ऊपर क्या इफेक्ट होगा टेम्परेचर के राइज करने का, तो टेम्परेचर को राइज करेंगे तो कंडक्टिविटी राइज करेगी लेकिन रेजिस्टिविटी क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। सो ये प्लीज याद रखें, यहाँ पे हमारी यूनिट खत्म होती है। थैंक यू।